सबसे पहले हमारे पास आ जाते हैं सिस्टोलिक मर्मर्स। ठीक है, सिस्टोलिक मर्मर्स को हम 3 क्लासेस में अब डिवाइड कर देंगे। ठीक है, सबसे पहले हम करेंगे इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर। इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर। दूसरे नंबर पे हम करेंगे पैन सिस्टोलिक मर्मर। ओके, थर्ड नंबर पे हमारे पास आएगा लेट सिस्टोलिक मर्मर। अच्छा, अब इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर क्या होता है? ठीक है, हम इनको एक रिप्रेजेंटेशन से देखेंगे सारे मर्मर्स को, S1 और S2। बेसिकली सिस्टली यही होती है S1 एंड S2 के दरमियान का इंटरवल। S2 के बाद डायस्टली और S1 से पहले भी डायस्टली होगी। ठीक है, सो इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर, हमारे पास कोई भी वाल्व है। ओके, अब फॉर एग्जांपल दिस इज़ द एओर्टिक वाल्व। अब लेफ्ट वेंट्रिकल में प्रेशर बढ़ना शुरू हुआ है। ठीक है, और ये वाल्व स्टेनोटिक है। अब इनिशियली जब प्रेशर कम होगा तो अभी ये वाल्व ओपन नहीं हुआ। ग्रेजुअली जैसे जैसे हमारे पास प्रेशर जो है वो इंक्रीज़ करता जाएगा तो ये वाल्व ज़्यादा से ज़्यादा ओपन होता जाएगा, और एट अ पॉइंट जैसे ही ब्लड फ्लो बहुत ज़्यादा होगा तो वहाँ पर टर्बुलेंस सबसे ज़्यादा क्रिएट होगी, और एक पीक में हमारे पास एक मरमर आएगा। अच्छा, इस मरमर की शेप कैसे बनेगी? इस तरह करके। ठीक है, इनिशियली कम है और एट अ पॉइंट जब ब्लड फ्लो मैक्सिमम है तो हमारे पास सबसे ज़्यादा मरमर आया है, क्योंकि उस पॉइंट पे टर्बुलेंस सबसे ज़्यादा है। ठीक है, दिस इज़ कॉल्ड इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर, कि जब ब्लड इजेक्ट होता है तब हमारे पास एक मरमर आता है। अब ये किन कंडीशंस में होता है? एओर्टिक स्टेनोसिस एंड पल्मोनरी स्टेनोसिस। अच्छा, इसका एक और नाम भी होता है, हम इसके करेक्टर को कहते हैं क्रिसेंडो डी क्रिसेंडो मरमर। ठीक है, कि ज़ीरो से शुरू हुआ, इंटेंसिटी एक एट अ पॉइंट तक इंक्रीज़ हुई, इस पार्ट को हम कह रहे हैं दिस इज़ क्रिसेंडो। ठीक है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता करके डिक्रीज़ हो गई, डी क्रिसेंडो मरमर। ठीक है, क्रिसेंडो डी क्रिसेंडो मरमर। ओके, नेक्स्ट वी हैव अ पैन सिस्टोलिक मरमर। इसमें भी S1 S2। अच्छा, अब पैन सिस्टोलिक ये होता है एट अ कांस्टेंट इंटेंसिटी थ्रू आउट सिस्टली हमारे पास एक मरमर है। अब ये क्यों हो रहा होता है? बिकॉज थ्रू अ वाल्व या थ्रू एन ओपनिंग एक कंटिन्यूस ब्लड फ्लो हो रहा होता है, अनलाइक इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर जिसमें एट अ पॉइंट ब्लड फ्लो जितना ज़्यादा हो रहा था उतना ज़्यादा मरमर आ रहा था। यहाँ पे ब्लड फ्लो कांस्टेंट रहता है। ठीक है, अब वो कौन सी कंडीशंस हो सकती हैं? दैट कैन बी माइट्रल रिगर्जिटेशन। ठीक है, सेम उसी तरह ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, और एक और कंडीशन होती है VSD, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। इसमें क्या होता है हमारे पास? दिस इज द लेफ्ट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल, और यहाँ पे जो है हमारे पास ओपनिंग हो जाती है इन द सेप्टम। अब यहाँ से कंटिन्यूस ब्लड फ्लो करता है जब सिस्टली में हमारे पास लेफ्ट वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करता है। ठीक है, पैन सिस्टोलिक में 3 ही कंडीशंस होती हैं। ओके, नेक्स्ट वी हैव द लेट सिस्टोलिक मर्मर, S1 S2। ठीक है, लेट सिस्टोलिक मर्मर लेट शुरू होगा। ठीक है, और सिस्टली के एंड तक जाएगा। अब माइट्रल रिगर्जिटेशन की ही एक स्पेशल कंडीशन होती है जिसे हम कहते हैं माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स। इट इज़ रेयर, लेट सिस्टोलिक मर्मर रेयर होता है, और माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स एक कंडीशन है जिसमें हमें देखने को मिलता है। अच्छा, माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स ये होता है कि हमारे पास जो कॉर्डा टेंडिने हैं ना, और जो पैपिलरी मसल्स हैं वो इनकॉम्पिटेंट हो गए हैं। ठीक है, अब शुरू शुरू में जब प्रेशर कम है तो अभी वो काम कर रहे हैं। ठीक है, बट जैसे जैसे लेफ्ट वेंट्रिकल प्रेशर इंक्रीज हो रहा है सिस्टली के दौरान, तो फिर वो आहिस्ता आहिस्ता एक्सट्रूड कर जाते हैं इनटू द लेफ्ट एट्रियम, और फिर हमारे पास एक मरमर आना शुरू होता है। ठीक है, अचानक से माइट्रल वाल्व खुलता है और एक मरमर आना शुरू होता है। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखें, अचानक से जब माइट्रल वाल्व खुलता है तो वहाँ पे हमें एक साउंड सुनाई देती है जिसे हम कहते हैं क्लिक, एक शार्प साउंड होती है। ठीक है, उससे पहले यहाँ पर मरमर नहीं आ रहा था, उसके बाद जो है ना हमारे पास एक मरमर आता है जब हमारे पास माइट्रल वाल्व ओपन हो गया। ठीक है, एक कंडीशन ये होती है। दूसरी कंडीशन नॉट वेरी इंपॉर्टेंट बट हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी होती है। अच्छा, अब इसमें क्या होता है? इसमें हमारे पास इनिशियली लेफ्ट वेंट्रिकल
ठीक है, उसकी कैविटी में ब्लड होता है, ठीक है, ज़्यादा होता है। बट जैसे जैसे प्रेशर इंक्रीज़ हो रहा है और सिस्टली आगे को जा रही है, ये ब्लड बाहर की तरफ निकल रहा है और ये वॉल्स जो हैं एक दूसरे के करीब हो रही हैं, ठीक है। अब उस हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से लेट सिस्टली के दरमियान जो हमारे पास आउटफ्लो ट्रैक्ट है ना, ब्लड थोड़ा सा रह जाता है फिर भी, बट आउटफ्लो ट्रैक्ट बिल्कुल बंद हो जाता है, जिसकी वजह से हमारे पास जो मरमर आता है वो लेट सिस्टोलिक आता है। नॉट अ वेरी इंपॉर्टेंट कंडीशन, और लेट सिस्टोलिक मर्मर्स वैसे भी रेयर होते हैं, तो माइट्रल वॉल्व प्रोलैप्स जो है वो याद रखने वाला है, ठीक है। दीज आर द सिस्टोलिक मर्मर्स। नेक्स्ट वी हैव डायस्टोलिक मर्मर्स। अच्छा, डायस्टोलिक मर्मर्स वो होंगे जो डायस्टली के दरमियान जो है हमें सुनेंगे। अच्छा, अब डायस्टोलिक मर्मर्स के तो टाइप्स के हो सकते हैं, ये अब हम दो टाइप्स में करेंगे, ठीक है। एक अर्ली डायस्टोलिक मर्मर्स, एक लेट डायस्टोलिक नहीं कहेंगे, अब हम इनको कहते हैं मिड डायस्टोलिक मर्मर्स, अर्ली डायस्टोलिक एंड मिड डायस्टोलिक। अच्छा, अब अर्ली डायस्टोलिक मर्मर क्या होता है? S1 S2। अर्ली डायस्टोलिक, डायस्टोलिक कब शुरू हो रही है? बिल्कुल S2 के बाद। तो इस तरह का मर्मर हमारे पास आता है, ठीक है। इनिशियली बहुत हाई इंटेंसिटी होती है और फिर उसके बाद कम होती जाती है, ठीक है। जस्ट लाइक वी डिड इन द इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर, क्रिसेंडो डी क्रिसेंडो, इसमें सिर्फ फीचर है डी क्रिसेंडो, ठीक है। दिस इज़ अ डी क्रिसेंडो मर्मर, ठीक है, अर्ली डायस्टोलिक। अब अर्ली डायस्टोलिक मर्मर कब होगा? बिल्कुल जब सिस्टली ख़त्म हुई है और हमारे पास एओर्टिक वॉल्व अभी क्लोज हुआ था, बट अब वो एओर्टिक वॉल्व सही से क्लोज नहीं हुआ, ठीक है, और फ़ौरन से जो है ब्लड एओर्टिक वॉल्व के थ्रू पीछे आ गया है, ठीक है, अर्ली डायस्टोलिक मर्मर। तो वो एओर्टिक रिगर्जिटेशन एंड पल्मोनरी रिगर्जिटेशन में होता है, ओके। अब मिड डायस्टोलिक मर्मर क्या है? इट ऑकर्स इन माइट्रल स्टेनोसिस एंड ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस। इसमें अब मर्मर क्यों होता है? क्योंकि हमारे पास स्टेनोज्ड है माइट्रल वॉल्व, और हमारे पास जब लेफ्ट एट्रियम कंट्रैक्ट करता है तो हमारे पास माइट्रल वॉल्व स्नैप करके ओपन करता है और फिर उसमें हमें एक मर्मर सुनाई देता है, ठीक है। दोबारा से हम देख लेते हैं S1 S2। अच्छा, अब लेट डायस्टली, ये इनिशियल फेज ऑफ डायस्टली हम छोड़ देंगे। लेट डायस्टली में हमारे पास मर्मर आना शुरू होता है और ये सिस्टली तक जाता है, ठीक है। और ये देखें, ये सारा मर्मर है, ये यहाँ पे एक शार्प साउंड सुनाई देती है, हम उसे कहते हैं ओपनिंग स्नैप, ठीक है। ओपनिंग स्नैप क्यों हो रही है? क्योंकि माइट्रल स्टेनोसिस में जब माइट्रल वॉल्व स्नैप करके ओपन कर रहा है बिकॉज ऑफ लेफ्ट एट्रियल कंट्रैक्शन, ठीक है। तो इसको हम कह रहे हैं मिड डायस्टोलिक मर्मर। अब इसमें अर्ली पार्ट बिल्कुल खाली है। अर्ली पार्ट था हमारे पास एओर्टिक रिगर्जिटेशन एंड पल्मोनरी रिगर्जिटेशन में। मर्मर की एक और टाइप भी है जो हमारे पास स्पेशल आती है पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस में, ठीक है। उसमें हमारे पास जो एओर्टा और पल्मोनरी ट्रंक के दरमियान जो है ना कनेक्शन आ जाता है, ओके। अब ये कनेक्शन जो है वो क्लोज नहीं होता, ठीक है, ओपन रह जाता है। जब ये कनेक्शन ओपन रह रहा है तो फिर कंटिन्यूसली ब्लड एओर्टा से पल्मोनरी सर्कुलेशन में आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे कोई हार्ट का चक्कर नहीं है, सिंपली ब्लड इज़ फ्लोइंग कंटिन्यूसली, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं कॉन्टीन्यूस मर्मर। इट इज़ इंडिपेंडेंट ऑफ सिस्टली और डायस्टली, और इसका दूसरा नाम, बहुत फेमस नाम है, मशीनरी मर्मर, ओके। तो ये हमारे पास तीन टाइप्स ऑफ मर्मर्स हो गए, कॉन्टीन्यूस मर्मर, डायस्टोलिक मर्मर जिसकी दो टाइप्स हैं, अर्ली एंड मिड डायस्टोलिक, एंड फाइनली सिस्टोलिक मर्मर्स जिनकी तीन टाइप्स हैं, इजेक्शन सिस्टोलिक, पैन सिस्टोलिक एंड लेट सिस्टोलिक। अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास एक कॉन्सेप्ट आता है स्प्लिटिंग ऑफ हार्ट साउंड, ठीक है। स्प्लिटिंग ऑफ हार्ट साउंड एक नॉर्मल फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है। अच्छा, अब स्प्लिटिंग क्या होती है? जो फर्स्ट हार्ट साउंड है ना S1, वो हमें एज अ सिंगल बीट ही सुनती है, ठीक है। अलबत्ता जो S2 है ना, वो हमें टू डिस्टिंक्ट हार्ट साउंड्स के तौर पे सुनती है। हम उन्हें कहते हैं A2 एंड P2। व्हाट इज़ A2 एंड P2? ठीक है,
बेसिकली जो एओटिक वॉल्व है ना वो ज़्यादा जल्दी क्लोज हो जाता है, ठीक है, बिकॉज लेफ्ट वेंट्रिकल ज़्यादा जल्दी ब्लड को इजेक्ट कर देता है एज़ कंपेयर टू राइट वेंट्रिकल, ठीक है। अच्छा, अब स्प्लिटिंग जो है ना वो हमारे पास नॉर्मल है, बट ये वेरी करती है, ठीक है, फिजियोलॉजिकल वेरिएशन होती है इसमें ड्यूरिंग इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन। अच्छा, इंस्पायरेशन के दरमियान क्या होगा, हमारे पास जो थोरेसिक कैविटी का प्रेशर है वो कम हो जाता है, ठीक है। अब जैसे ही थोरेसिक कैविटी का प्रेशर कम हुआ तो हमारे पास जो वीनस रिटर्न है हार्ट को वो इंक्रीज़ हो गया, ठीक है, ड्यूरिंग इंस्पिरेशन। जब वीनस रिटर्न इंक्रीज़ हो गया तो राइट वेंट्रिकल में जो ब्लड का वॉल्यूम है वो भी इंक्रीज़ हो जाता है, ठीक है। और फिर उसको इजेक्ट करने में जो टाइम है वो भी ज़्यादा लगता है, तो फिर P2 का क्लोजर भी इसलिए डिलेड हो जाता है। सो हमारे पास A2 और फिर थोड़ी देर बाद P2 की साउंड आती है, ठीक है। दिस इज़ कॉल्ड, ये स्प्लिटिंग हो गई है, और दिस इज़ वाइड, एक वाइडनिंग हो गई है स्प्लिटिंग की। वाइड स्प्लिटिंग कुछ और होती है, ठीक है। ड्यूरिंग एक्सपायरेशन इसका बिल्कुल ऑपोजिट होता है, ठीक है। थोरेसिक कैविटी प्रेशर इंक्रीज़ हो जाता है, ठीक है, जिससे वीनस रिटर्न जो है वो कम हो जाती है, ठीक है। जब वीनस रिटर्न कम हो जाती है, लेफ्ट वेंट्रिकुलर ब्लड वॉल्यूम भी कम होता है, इजेक्शन टाइम भी कम होता है, और A2 P2 ऑलमोस्ट ऐसे मिल जाते हैं और स्प्लिटिंग ख़त्म हो जाती है, ठीक है। ऐसे लगता है जैसे हमें एक ही हार्ट साउंड आ रही है। ओके, सो ये तो था नॉर्मल फिजियोलॉजिकल। अब हमारे पास कुछ पैथोलॉजिकल चीज़ें होती हैं जिसे हम, अच्छा, सबसे पहले एक है वाइड स्प्लिटिंग, मतलब स्प्लिटिंग हो रही है मगर वो बहुत ही ज़्यादा वाइड हो रही है, ठीक है। दिस ऑकर्स यूजुअली इन राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक, ठीक है, वाइड स्प्लिटिंग। दूसरे नंबर पे है पैराडॉक्सिकल या रिवर्स स्प्लिटिंग। अच्छा, इसमें क्या होता है, दिस इज़ ड्यू टू लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक। उसमें अब P2 पहले आ जाता है और A2 हमारे पास बाद में चला जाता है, ठीक है, रिवर्स हो गई है स्प्लिटिंग। और फिर एक होती है हमारे पास फिक्स्ड स्प्लिटिंग। अब फिक्स्ड क्या होती है कि ये रेस्पिरेशन के साथ वेरी नहीं कर रही, ठीक है, वो हमारे पास अब हो रही होती है ASD के दरमियान। इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन में भी ऐसे ही है, इंस्पिरेशन में भी ऐसे ही है A2 P2, और एक्सपायरेशन में भी हमारे पास A2 P2 एक ही टाइम पे आ रही हैं। दिस ऑकर्स इन एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट, ठीक है। दिस इज़ द कॉन्सेप्ट ऑफ स्प्लिटिंग ऑफ सेकेंड हार्ट साउंड। अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास कुछ स्पेशल करेक्टरिस्टिक्स आते हैं दो कंडीशंस के जो मैं बताना चाहूँगा, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल देयर इज़ एओर्टिक स्टेनोसिस, ठीक है। एओर्टिक स्टेनोसिस का याद करें कि हमारे पास किस तरह का मरमर था, ठीक है, उसे हम कहते हैं इजेक्शन सिस्टोलिक या मिड सिस्टोलिक मरमर, ठीक है। सो इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर है। अच्छा, अब ये इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर जो है, अच्छा, इसकी क्वालिटी भी होती है, इट इज़ वेरी लाउड एंड रैस्पिंग टाइप ऑफ मरमर, ठीक है। और दूसरा, अब ये रेडिएट भी करता है। वेयर डज इट रेडिएट, इट रेडिएट्स टू द नेक, और नेक में हमें ये कहाँ मिलेगा, एट द सुप्रास्टर्नल नॉच एंड द कैरोटिड्स, ठीक है। इतना ब्लड का प्रेशर होता है कि वो कैरोटिड्स तक और सुप्रास्टर्नल नॉच तक रेडिएट कर रहा होता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो हमारे पास है माइट्रल रिगर्जिटेशन। ये हमने पढ़ा था कि किस तरह का होता है, इट इज़ अ पैन सिस्टोलिक टाइप ऑफ मरमर, ठीक है, बिकॉज कॉन्टीन्यूस ब्लड फ्लो हो रहा है। एंड इसका करेक्टर क्या होता है, इट इज़ अ ब्लोइंग साउंड, जैसे कोई मुंह से हवा ब्लो कर रहा होता है। अच्छा, ये कहाँ रेडिएट करती है, अच्छा, यूजुअली जो माइट्रल साउंड है वो हमारे पास एपेक्स पे आती है, ठीक है, और जो एओर्टिक है वो बेस ऑफ द हार्ट जो है वहाँ पे आती है। अब जो माइट्रल रिगर्जिटेशन है ये रेडिएट करती है टू द एक्सिला, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा रेडिएशन इंपॉर्टेंट होती है VSD के केस में, इट रेडिएट्स टू द होल पेरिकॉर्डियम,
ठीक है, ये कुछ रेडिएशंस हैं। अच्छा, कुछ हमारे पास कभी कभी बिनाइन मर्मर्स भी होते हैं। बिनाइन मर्मर्स की एक प्रॉपर्टी है कि दे डू नॉट रेडिएट। ठीक है, रेडिएट हमेशा जो पैथोलॉजिकली इम्पॉर्टेंट मर्मर्स होते हैं वही करते हैं। अच्छा, अब कुछ मर्मर्स होते हैं जो स्पेसिफिक बॉडी कंडीशंस पे जो है हमारे पास ज़्यादा एक्सेंचुएटेड हो जाते हैं। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव सिटिंग अप एंड लीनिंग फॉरवर्ड। ठीक है, मतलब बंदे उठ के बैठा हुआ है और फॉरवर्ड लीन कर रहा है। तो जितने भी एओर्टिक मर्मर्स हैं ना, वो इस फेज़ में हमारे पास ज़्यादा एक्सेंचुएट हो जाते हैं। ठीक है, दूसरी कंडीशन हमारे पास होती है कि अगर लेफ़्ट लैटरल एओर्टिक मर्मर्स, जिसे हम एओर्टिक स्टेनोसिस और एओर्टिक रिगर्जिटेशन में आएंगे। ठीक है, दूसरी लेफ़्ट लैटरल या डिक्यूबिटस पोजीशन होती है, लेफ़्ट साइड पे पेशेंट लाइक कर रहा होता है। ठीक है, उसमें हमारे पास माइट्रल मर्मर्स जो हैं उनकी आवाज़ ज़्यादा एक्सेंचुएट हो जाती है। ओके, लाइक माइट्रल स्टेनोसिस या माइट्रल रिगर्जिटेशन, क्योंकि इससे एपेक्स जो है ना वो चेस्ट वॉल के बिल्कुल साथ आ जाता है, एंड एपेक्स इज़ द साइड फॉर माइट्रल मर्मर्स। ठीक है, फिर हमारे पास एक होता है स्क्वाटिंग पोजीशन। स्क्वाटिंग पोजीशन में तमाम मर्मर्स जो हैं उनकी इंटेंसिटी इंक्रीज़ हो जाती है, एक्सेप्ट हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी एंड माइट्रल वॉल प्रोलैप्स। ठीक है, ये दो एक्सेप्शंस हैं। ठीक है, इनका कब जो है वो इंक्रीज़ होता है, ये स्क्वाटिंग में बाकी सारे मर्मर्स, ये दोनों मर्मर्स स्टैंडिंग में या वेल्सेल्वा करते हुए इंक्रीज़ हो जाते हैं। ओके, सिंपल। फोर्थ कंडीशन हमारे पास स्टैंडिंग या वेल्सेल्वा आ गई। सो सिटिंग अप एंड लीनिंग फॉरवर्ड विल एक्सेंचुएट एओर्टिक मर्मर्स, लेफ्ट लैटरल कंडीशन माइट्रल मर्मर्स, स्क्वाटिंग कंडीशन में तमाम मर्मर्स एक्सेंचुएट हो जाते हैं एक्सेप्ट हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी एंड माइट्रल वॉल प्रोलैप्स, जो कि स्टैंडिंग पोजीशन में एक्सेंचुएट होंगे। ओके, और बस अब एक और रह गया कि हमारे पास इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन में कौन से मर्मर्स इंक्रीज़ या डिक्रीज़ होते हैं। उसके लिए एक सिंपल फार्मूला है राइल का। जितने भी राइट हार्ट मर्मर्स हैं, ठीक है, लाइक पल्मोनरी स्टेनोसिस, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन वगैरह, वो इंस्पायरेशन पर एक्सेंचुएट हो जाते हैं। ठीक है, और जितने भी लेफ़्ट हार्ट मर्मर्स हैं वो हमारे पास एक्सपायरेशन पर उनकी साउंड इंक्रीज़ हो जाती है। फॉर एग्जांपल लेफ़्ट हार्ट मर्मर्स में एओर्टिक स्टेनोसिस, एओर्टिक रिगर्जिटेशन या माइट्रल मर्मर्स हैं। इस तरह यहाँ पर हमारे पास सारे मर्मर्स कंप्लीट हो गए।